औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल खिची हर्बल टिप्स। और आज का हमारा मौजू है सर्दियों में होने वाला बंदनज़ला और बलगम का जम जाना, जिसकी वजह से होने वाली खांसी जो कि सर्दियों के मौसम में इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर लेती है। इस जमी हुई बलगम को ख़ारिज करने के लिए बार बार खांसी होती है। इंसान इस नज़ले को ख़ारिज करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है, लेकिन ये नज़ला चूँकि जमा हुआ होता है, गाढ़ा होता है सर्दी और खुश्की की वजह से, जिसकी वजह से इस नज़ले को ख़ारिज करते करते ये नज़ला तो ख़ारिज नहीं होता, लेकिन खून ज़रूर आ जाया करता है, जो कि नाक से बाज़ औक़ात जारी होकर इंसान को इंतहाई जो है वो अज़ियतनाक सूरत में मुब्तला कर देता है। तो इस वीडियो में हम इसका इलाज बताएंगे कि हम इससे कैसे बच सकते हैं। सबसे पहले तो सर्दी से बचने की कोशिश करें और तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। गर्म कपड़े इस्तेमाल करें, टोपी पहने, ठीक है। इसके बाद सबसे पहले आपने भाप लेनी है। ये दो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, इसकी आपने भाप लेनी है ताकि अंदर जमी हुई सख्त बलगम जो कि जमकर सख्त हो गई है वो अखराज पाना शुरू हो जाए। उसके लिए आपने दारचीनी 3 ग्राम लेनी है, तेज़पात 5 ग्राम लेना है, पानी 2 किलो लेना है और इसको अच्छी तरह उबाल लेना है कि भाप बनने लग जाए। इसकी आपने भाप लेनी है ताकि नाक में और अंदर जमी हुई फेफड़ों के ऊपर जो सख्त बलगम है वो अखराज पाना शुरू हो जाए, ठीक है। इसके अलावा आप ये मुरक्कब बनाकर इस्तेमाल करें। छोटे बड़े बूढ़े मर्द व ख़वातीन सारे इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। इसमें आपने तेज़पात 2 ग्राम लेनी है, काकड़ा सिंगी 2 ग्राम लेनी है, दारचीनी 2 ग्राम लेनी है। इन तीनों को इंतहाई बारीक पाउडर कर लें और पाउडर करके इसको महफूज कर लें। अब छोटे बच्चों को आप शहद में मिलाकर 1 रत्ती की मिकदार में इस मुरक्कब को चटवा सकते हैं सुबह दोपहर शाम। ये बहुत मुफीद मुरक्कब है और बच्चों के खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गले की खराश और आवाज़ के बैठ जाने में बेहद मुफीद है। बड़े अफराद जो है ये 2 ग्राम की मिकदार में इस मुरक्कब को इस्तेमाल कर सकते हैं शहद में मिलाकर, ठीक है। और सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें, उनके लिए भी ये मुरक्कब बेहद मुफीद है। जमे हुए नज़ले को ख़ारिज करता है। बलगमी खांसी जो कि बाज़ औक़ात बलगम के सख्त होने की वजह से बहुत ज़्यादा अज़ियत का सबब बन जाती है। गले की खराश, आवाज़ का बैठ जाना, बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, इन सारे अवारज़ात के लिए ये नुस्खा बेहद मुफीद है। बनाएं, इस्तेमाल करें और सर्दियों के तकरीबन तमाम अवारज़ात के लिए ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा